हाय फ्रेंड्स, मैं हूं प्रणव और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पार्ट। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो को। आज हम जाएंगे दीपंकर दादा की फार्म विजिट करने के लिए, तो वीडियो को जरूर एंड तक देखिएगा। तो चलिए चलते हैं दीपंकर दादा की फार्म में। और फ्रेंड्स, फाइनली हम पहुंच गए हैं दीपंकर दादा की बर्ड फार्म में। और आज हम बात करने वाले हैं दीपंकर दादा की जो 200 पेयर का बजीज का फार्म है, मतलब कॉलोनी है, उसके बारे में। और उसको आज हम विजिट करने वाले हैं और उसका जो वीडियो है आप लोगों से शेयर करने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं अंदर, और अंदर जाके जो बजीज का जो हेल्थ प्रोग्रेस भी देखेंगे और उनका जो ब्रीडिंग प्रोग्रेस वो भी चेक करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आगे बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए चलते हैं अंदर और अंदर जाके देखते हैं। और फाइनली हम अंदर आ चुके हैं। ये देख सकते हैं, ये जो दीपंकर दादा का पूरा फार्म है, बजीज का कॉलोनी है पूरा। और ये बर्ड्स भी आप देख सकते हैं, पूरा की पूरा जो बर्ड्स है बहुत ही एक्टिव है, बहुत ही प्लेफुल है, आप देख सकते हैं। ये कॉलोनी भी काफ़ी बड़ा है और यहाँ बहुत सारे बर्ड्स हैं, आप देख सकते हैं। बर्ड्स का जो हेल्थ है बहुत ही अच्छा है और बर्ड्स का ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी हम चेक करेंगे। यहाँ तो बहुत सारे बर्ड्स हैं और बहुत सारे मटकी भी लगा हुआ है। इतनी सारी चेक करना मुश्किल है, तो कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा चेक करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा आप लोगों को, और आप कमेंट करके बता सकते हैं दीपंकर दादा का जो ये बजिस का ब्रीडिंग प्रोग्रेस था वो कैसा है। मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है ब्रीडिंग प्रोग्रेस, और बार्ड्स भी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही प्लेफुल है, बहुत ही एक्टिव है। तो आप भी कमेंट करके बता सकते हैं, नीचे जाके मेरा जो वीडियो का नीचे जाके आप कमेंट करके बता सकते हैं कि जो दीपंकर दादा का जो बजिस का कॉलोनी है उनका जो बार्ड्स है और उनका जो ब्रीडिंग प्रोग्रेस है वो कैसा था। तो अभी हम चलते हैं दीपंकर दादा का जो कॉकाटेल का कॉलोनी है वहाँ पर, और वहाँ भी देखते हैं उनका बार्ड जो है कैसा है। तो फ्रेंड्स, अभी चलते हैं दीपंकर दादा का जो एवरी सेटअप है वहाँ पर, और वहाँ दीपंकर दादा भी है, उनसे भी मिलूँगा। तो चलिए वहाँ भी चलते हैं और वहाँ का कुछ व्यूज़ भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। सारे व्यूअर्स को मेरा नमस्कार, और जो लोग भाई का चैनल देख रहे हैं सबसे मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो भाई का चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो लोग सब्सक्राइब करके रखे हैं उन सभी को मेरी तरफ से भी बहुत बहुत धन्यवाद। और भाई का वीडियो मैं भी देखता हूँ, और काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेशन, नॉलेजफुल इन्फॉर्मेशन हमको मिलता है। तो मेरी तरफ से भी रिक्वेस्ट सबको कि चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए। भाई ने 700 पेयर का मल्टी स्पेसीज का बार्ड फार्म बनाया लिया, तो मतलब ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत सारा बार्ड आप लोगों को देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छा और भी बढ़िया इंफॉर्मेशन आप लोगों को मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स
आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं। फिर मिलेंगे किसी नया टॉपिक के साथ नया वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।